नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर स्मृति आपका अपने YouTube चैनल हेल्दी भारत पर स्वागत करती हूं। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं एक होम्योपैथिक पेटेंट R9 के बारे में, जो कि कफ में बहुत काम आता है। तो आइए सबसे पहले जान लेते हैं कि कफ में आने वाले सिम्टम्स क्या होते हैं। फिर हम जानेंगे कि R9 पेटेंट जो है वो कफ के अंदर किस तरीके से काम करता है और उसकी कितनी डोसेज किस तरीके से इस्तेमाल करनी चाहिए। दोस्तों, कफ जो है वो आपकी बॉडी का एक ऐसा रिफ्लेक्स है जिसकी वजह से आपके मुंह से जो है वो बहुत सारी हवा एकदम फोर्स या प्रेशर के साथ बाहर निकलती है, जो कि आपके एयर पैसेज को क्लियर करती है। यदि उसमें कोई फ्लूइड है या कोई फॉरेन पार्टिकल है या फिर माइक्रोब्स हैं, तो क्या होता है, जब आप कफ करते हैं तो बाहर जो प्रेशर आ रहा है ब्रीथिंग के दौरान, जो कफ आ रहा है, वो जो इन सब चीज़ों को है बाहर निकाल देता है। अब दोस्तों, होता क्या है कि ये जो इसके रीज़न है कफ के, वो कुछ बैक्टीरियल या वायरल रीजन हो सकते हैं। स्मोकिंग, एयर पॉल्यूशन, GERD, ब्रोंकाइटिस या अस्थमा जो हैं वो आपकी कफ को जो है ट्रिगर करने में हेल्प करते हैं। अब दोस्तों, एक बार देख लेते हैं कि कफ में आपको क्या क्या परेशानियां हो सकती हैं या उसके जो सिम्टम्स हैं वो क्या क्या हो सकते हैं। जैसा कि आप सब जानते ही हैं, खांसी आना एक बहुत ही आम बात है। इसके अंदर ये कभी कभी ड्राई भी हो सकती है और कभी कभी जो है फ्लैगम के साथ भी हो सकती है, यानी कि सूखी खांसी भी हो सकती है और आपको जो है स्पूटम जो है बाहर भी एक्सपोरेट हो सकता है। दोस्तों, कुछ बीमारियां ऐसी होती हैं जैसे कि अस्थमा हुआ या और रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स जो हैं, उनमें कफ जो है उसके साथ साथ आपका जो है सफोकेशन या इरिटेशन प्रेजेंट हो सकता है। और यदि इसके साथ हम बात करें तो कई बार क्या होता है, आपको वॉमिटिंग या नोजिया भी साथ में हो सकती है। अब आइए जान लेते हैं कि R9 जो है उसके कंटेंट्स क्या हैं और वो जो कंटेंट्स उसके हैं वो किस तरीके से कफ में काम आते हैं। दोस्तों, सबसे पहले यदि हम इसके कंटेंट की बात करें तो आता है बेलाडोना। बेलाडोना जो है वो आपको ड्राई कफ में दी जाती है। ड्राई कफ यानी कि आपके जब अंदर मेम्ब्रेन्स जो है ड्राई हो चुके हों और आपको बिल्कुल भी कोई एक्सपेक्टोरेशन ना हो रहा हो, उस टाइम पे बेलाडोना काम आती है। दोस्तों, यदि आपकी जो कफ है वो बहुत ज़्यादा ड्राई है, उसके साथ जो है आपको सफोकेटिव फील होता है या आपकी जो हॉर्सनेस आ जाती है वॉइस के अंदर, साथ ही चेस्ट में पेन हो, वार्म रूम में तकलीफ बढ़ती हो और जो कफ है वो रात को ज़्यादा होती हो, ऐसी परेशानियों में दोस्तों हम ब्राइनिया का इस्तेमाल करते हैं। और हमारा जो R9 है इसका जो अगला कंटेंट है वो ब्राइनिया ही है। अगले कंटेंट की बात करें तो अगली इसमें होम्योपैथिक मेडिसिन डली हुई है कोकस कैक्टाई। कोकस कैक्टाई जो है वो कफ में बहुत अच्छा काम करती है और यदि कफ जो है वो आपकी वॉमिटिंग के साथ आती हो, उस समय पे हम जो है कोकस कैक्टाई देते हैं। और साथ ही यह दवाई जो है वो क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस में बहुत अच्छा काम करती है। दोस्तों, अगली दवाई जो है वो इसमें कोरालियम रूब्रम डली हुई है, जो कि कफ में बहुत अच्छा काम करती है। दोस्तों, इसके बाद अगर हम बात करें तो क्यूप्रम एसिटिकम एक मेडिसिन है जो कि कफ में, उसके साथ ही यदि आप लोगों को डिस्पनिया हो यानी कि सांस लेने में दिक्कत हो, पेन रहता हो, उस टाइम पे काम आती है और वो R9 का एक कंटेंट भी है। दोस्तों, यदि आपको कफ जो है वो अस्थमा के अटैक्स के साथ आती हो या फिर आपका जो एक्सपेक्टोरेशन है वो येलो कलर का हो, एक्सपेक्टोरेशन यानी कि फ्लेगम या स्पूटम जो खांसते हुए आपके मुंह में से निकल के आता है, उसे हम एक्सपेक्टोरेशन बोलते हैं, और यदि वो येलो कलर का हो उस टाइम पे हम ड्रोसेरा का इस्तेमाल करते हैं और वो भी R9 के अंदर डली हुई है। दोस्तों, इससे अगली दवाई की अगर हम बात करें तो इपिकैक जो है वो भी कफ में काम आती है और साथ ही यदि आपको डिस्पनिया की दिक्कत हो तब भी इपिकैक का इस्तेमाल किया जाता है। अब दोस्तों, स्टिक्टापल्म जो है वो आपके ब्रोंकाइटिस में होने वाली कफ में इस्तेमाल होती है। इससे बाद अगर हम बात करें थाइमस की, तो दोस्तों जो थाइमस है वो आपको फेरेंजाइटिस में दी जाती है। फेरेंजाइटिस यानी कि जब आपको गले का इन्फेक्शन हो जाए उस टाइम पे थाइमस दी जाती है और इस कफ में आपके जो है एक्सपेक्टोरेशन प्रेजेंट होती है। दोस्तों, अगर अब हम R9 की डोसेज की बात करें तो इसकी डोसेज जो है वो आप दिन में 4 से 6 बार अपनी स्वेरिटी देख के ले सकते हैं। इसकी 10 से 15 बूंदे जो हैं वो पानी में मिलाकर आपको पीनी होती हैं। दोस्तों, अगर आप किसी भी प्रकार का होम्योपैथिक ट्रीटमेंट चाहते हैं तो आप दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप करके हमसे ट्रीटमेंट या सलाह ले सकते हैं। और अगर आपको वीडियोस पसंद आती हों तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद।